रेगुलर नोटिफिकेशंस के लिए सब्सक्राइब बटन और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। श्वास संबंधी बीमारियों और अस्थमा से बचने के उपाय। सांस लेने में जो परेशानी और बेचैनी होती है, इसको कम करने का सर्वोत्तम उपाय है उन चीज़ों से परहेज करना जिनसे अस्थमा के दौरे पड़ते हैं। उस किस्म का भोजन जिससे एलर्जी होती है, उस तरह के व्यक्ति तथा परिस्थितियाँ जो भावनाओं को अस्त व्यस्त करें, वह जलवायु जो व्यक्ति विशेष के लिए उपयुक्त न हो और उस प्रकार की जीवन पद्धति जिसे व्यक्ति अपना न सके, उनसे परहेज करने पर ही इस रोग से बचा जा सकता है। स्थान, जलवायु और वातावरण बदलाव आसान है, लेकिन जब मौसम की बारी आती है तो मनुष्य मजबूर हो जाता है। उदाहरण के लिए, जब वसंत ऋतु में वृक्ष और पौधों में फल फूल आते हैं, उनके पराग से, बरसात में घास के परागण से और इसी तरह पतझड़ के मौसम के अलग परागण से यह अस्थमा हो जाता है। यह एलर्जी बहुत कष्टकारक होती है। इनमें अनगिनत छींकें आती हैं, आंखें सूज जाती हैं और नाक से तथा आंखों से पानी बहता है। अस्थमा एक श्वास प्रक्रिया संबंधी रोग है जो काफ़ी समय तक परेशान कर सकता है। इसके लिए कुछ आहार संबंधी नियमों का अपनाना अति आवश्यक है। जिन व्यक्तियों को श्वास प्रक्रिया संबंधी तकलीफें हों, उनको शाकाहारी भोजन लेना चाहिए। यद्यपि इस बात में हमेशा भिन्नता रहती है कि किस व्यक्ति के लिए किस प्रकार का आहार फायदेमंद होगा, क्योंकि इस प्रकार के हर रोगी में रोग का कारण भिन्न होता है। जैसे किसी व्यक्ति को दूध चावल खाने से एलर्जी हो सकती है, तो किसी को गंध से अथवा अपने चारों ओर के वातावरण से एलर्जी हो सकती है। छोटे बच्चों में ऐसे देखने में आता है कि अक्सर जब उनको खांसी, जुकाम तथा छाती में घरघराहट रहती है, वे स्वयं ही दूध या चावल लेना पसंद नहीं करते, लेकिन बड़े अज्ञानतावश उनको ज़बरदस्ती वह सब खाने के लिए विवश करते हैं जिसे उनके लिए ठीक समझते हैं। श्वास प्रक्रिया के रोगों से पीड़ित व्यक्तियों को आहार संबंधी 2 महत्वपूर्ण नियमों का पालन करना चाहिए। प्रथम तो उनको भरपेट नहीं खाना चाहिए तथा दूसरा, उनको अपना आखिरी भोजन 7 या अधिक से अधिक 7:30 बजे शाम तक खा लेना चाहिए। बिस्तर पर जाने के समय कम से कम 2 घंटे पहले भोजन कर लेना जरूरी होता है। अगर आपके जहन में कोई सवाल या परामर्श हो तो कमेंट जरूर करें। धन्यवाद।